अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम इस वीडियो में समझेंगे कि किस तरीके से एक वाईफाई जो टर्न ऑफ हो जाता है। आमतौर पे कभी भी ऐसा नहीं होता, लेकिन कभी हमारा कंप्यूटर या लैपटॉप उसका वाईफाई अगर बंद हो जाता है तो बहुत परेशानी का सामना करना पड़ता है। हम बहुत से तरीके यूज़ कर लेते हैं और ये एरर इस पे डिस्प्ले होता है टर्न ऑफ का। और मैंने काफ़ी ट्राई किया, ट्रबल शूटिंग भी हम करके देख लेते हैं। इसकी हमने ट्रबल शूटिंग की। ट्रबल शूटिंग आम तौर पर मसले का हल कर देता है, लेकिन इधर वाईफाई की जब हम ट्रबल शूटिंग भी कर रहे हैं तो देखेंगे मैंने ट्रबल शूटिंग तो इसकी कर ली, लेकिन फिर एक एरर देता है या नोटिफिकेशन देता है कि इसका वाईफाई जो है वो फिक्स नहीं हुआ। फिर हम एक ट्राई करते हैं इसको डिफ़ॉल्ट की सेटिंग करके, पहले इसको चेक टू सी द फिक्स द प्रॉब्लम, हम इसको भी चेक करके देख लेते हैं। मगर मेरा नहीं ख्याल कि इससे हमारा मसला हल होगा। तो उसके बाद दोबारा हम डिटेक्टिंग को प्रॉब्लम्स करके देखते हैं। वाईफाई का मैंने बटन ऑन करके भी देखा, क्योंकि नॉर्मली वाईफाई का बटन ऑफ़ होता है। तो वाईफाई का बटन जब मैंने ऑन किया तो भी वाईफाई टर्न ऑफ ही दे रहा था। इसमें दो सिचुएशन समझ में आ रही थी मुझे, या तो इसका वाईफाई कार्ड ख़राब है या बटन से कोई प्रॉब्लम है, क्योंकि वाईफाई टर्न ऑफ अपीयर हो रहा था। बार बार देखें ये नॉट कंपैटिबल या वाईफाई प्रॉब्लम समथिंग, इस टाइप की प्रॉब्लम आ रही थी। इसको एक और ट्राई करके भी देख लेते हैं, रीस्टार्ट करते हैं। और F10 का बटन, क्योंकि मुझे बायोस में जाना है, बायोस में जाने के लिए F10 का बटन प्रेस किया जाता है। F10 का बटन मैं प्रेस करता हूँ, बायोस में इंटर होता हूँ। यहाँ से जस्ट आपने रिस्टोर डिफ़ॉल्ट करना है। बहुत सी प्रॉब्लम्स आमतौर पे सॉल्व हो जाती है अगर स्पीकर ख़राब हो, वाईफाई ख़राब हो, यानी वाईफाई ना आ रहा हो, स्पीकर ना आ रहा हो, ब्लूटूथ ना चल रहा हो, तो रिस्टोर डिफ़ॉल्ट बहुत ज़्यादा सेटिंग्स को ये डिफ़ॉल्ट कर देता है और उसके बाद हमारी डिवाइसेस इनेबल हो जाती है। लेकिन इधर हम देखेंगे क्या हमारा वाईफाई इनेबल हुआ है, तो इसके बाद पता चलता है कि क्या ये सेटिंग भी, ये तरीका भी कारआमद है या नहीं। तो देखें, हम अपने सिस्टम को दोबारा से ऑन करते हैं। सिस्टम ऑन हो चुका है और अब हम देखेंगे कि क्या हमारा वाईफाई ऑन हुआ या नहीं हुआ। ये मैं क्लिक करता हूँ इसके ऊपर। क्लिक करने के बाद नहीं, बिल्कुल नहीं हुआ और इधर अभी भी टर्न ऑफ ही दे रहा है। और इवन के मैं पावर का बटन या कीबोर्ड के ऊपर FN दबा के, F12 का बटन, जो भी बटन जिसके वाईफाई के होते हैं मैंने सारे दबा के ऑन करके चेक कर लिए, मगर कोई भी नतीजा नहीं निकला। मैनुअल कर लिया, 1NR कर लिया, जो भी था सारे तरीके हमने यूज़ कर लिए, मगर कोई भी नहीं निकला। लेकिन फिर मैंने ये किया कि एक पुराना मेरे पे HP का लैपटॉप था, वो HP का लैपटॉप मैंने लिया और उस HP के लैपटॉप को वाईफाई जो है मैंने इसका HP के लैपटॉप से ये वाईफाई मैंने निकाला, वाईफाई कार्ड। और सेम क्योंकि HP का ही, क्योंकि मेरे पास लैपटॉप है तो HP का लैपटॉप ही मैंने इस्तेमाल किया था और उसका वाईफाई कार्ड मैंने इस पर लगा दिया, सिस्टम को ऑन किया। तो ये देखें सारे के सारे वाईफाई मेरे पास आ चुके हैं। बहुत मैंने ट्राई की थी, हर तरीका यूज़ किया, मगर कोई भी तरीका कारआमद नहीं हुआ था। लेकिन इधर अब वाईफाई मेरा आ चुका है। इसकी कार्ड की प्रॉब्लम थी। मार्केट से कार्ड 400-500 रुपये का आपको इजीली मिल जाता है। मैचिंग का कार्ड आप लें और इंशाल्लाह आपका मसला हल हो जाएगा। होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी, हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपने प्रॉब्लम्स पर, जो भी प्रॉब्लम्स हो उसके लिए हमारी मज़ीद वीडियो देखते रहें। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।